यहाँ सबसे पहले 2 कटोरी मैंने सूजी ली है, 1 कटोरी मट्ठा, आधी कटोरी पानी। इसे मिक्स करके साइड में रेस्ट पे छोड़ देते हैं। कुछ बारीक कटी हुई सब्जियां ऐड करेंगे, थोड़ा सा स्वीट कॉर्न, हरा धनिया, स्वाद अनुसार नमक। इसे मिक्स कर लेते हैं। सरसों के तेल में डालेंगे काली सरसों, कड़ी पत्ता, मोटा कुटा हुआ लाल मिर्च और इस पे अच्छे से तड़का लगाएंगे। 1 इनो का पाउच ऐड करेंगे। इस बैटर से आप उत्पम, इडली, अप्पे या कोई भी रेसिपी इस तरीके से बना के तैयार कर सकते हैं। मेन है आपका बैटर फर्स्ट क्लास होना चाहिए। तो इसे तवे पे, कढ़ाई में, दोनों में बहुत फ़र्क आता है। बना के देखिएगा। इसका सैंडविच भी बना सकते हो। रेसिपी अच्छी लगी तो लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। थैंक यू।